दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि किसी भी वॉशिंग मशीन का बिना बेस खोले किस तरीके से हम स्पिन मोटर को आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन पहले हमको ये देख लेना है कि उसके बेस में इतनी जगह है कि जो कि हम आसानी से मोटर को निकाल सकते हैं, वरना आपको पूरा बेस ही खोलना पड़ेगा। ये एलजी की वॉशिंग मशीन है। इसके जो सॉकर हैं इसमें ग्रिप होती हैं, उनको हम एक दूसरे की तरफ दबा करके अंदर की तरफ धकेल लेंगे, जो कि हम आपको दिखा रहे हैं। इस तरीके से आपको धकेलना है अंदर, ये देखिए। और सॉकर हमारे तीनों अंदर की तरफ निकल चुके हैं। अब हम मोटर को आसानी से निकाल लेंगे। ये मोटर हमारी निकल के हाथ में आ चुकी है, आप देख सकते हो।